तनिष्का, ये आपके लिए। थैंक यू मम्मी। वाओ, टैटू। रुक जाओ रुक जाओ। थैंक यू। पापा के ना एक चिंता दिखाना है, चिंता दिखा दो। इसमें 3 नेल पेंट है हाँ। और ये नेल्स हैं और इसमें गम भी दी हुई है और ये नेल पेंट छुड़ाने के लिए है रिमूवर। वाओ और ये बहुत सारा सामान नखूनों को डेकोरेट के लिए दिया हुआ है। वाओ। और ये है टैटू। थैंक यू मम्मी। चलो आओ इनको यूज करते हैं। चलो आ तो ये हमने तनिष्का के नेल्स डेकोरेट कर दिए हैं और ये देखिए इस पे फ्लावर कितने प्रिटी लग रहे हैं। अब हम तनिष्का के दूसरे नेल्स पर आर्ट करेंगे। मम्मी मैं आपको कर रही हूँ प्लीज। एक बार मैं आपको बताऊंगी फिर आप अपने आप लगाना, ठीक है? ठीक है, मैं पैक लगाऊँ। लाओ अब दूसरे पे डिफरेंट कलर लगाते हैं। थैंक यू मम्मी, बहुत सुंदर किया हुआ। कुछ नहीं वाले मम्मी। हेलो फ्रेंड्स, हम बैठ सिखा रहे हैं। अब इतना करना है। चलो अब इसमें बटरफ्लाई चिपकाते हैं, फिर सप्लाई भी चिपकते हैं। ठीक है? ये है बटरफ्लाई। दो चलो इतना है क्या दिखाना है? हेलो फ्रेंड्स, हम इस पे सप्लाई दिखा रहे हैं। तो हम कैसे दिखेगा, हम खुद अपनी दिखाओगी, हम बैठ खुद दिखा रहे हैं। हाय हेलो, तो तुम दिखाने में पड़ रहे हैं। अब तनिष्का अपने हाथ पे बटरफ्लाई लगवा रही है हाँ, सच में मम्मी कह रही है। हम तो सप्लाई और दिखा ये रहे इसके हैं। हाथ पर हमने बटरफ्लाई लगा दी है। दिखाओ तनिष्का अपने हाथ, देखो, दोनों दिखाओ। देखो। चलो हम आपके टैटू भी लगाते हैं। टैटू। वाओ, वाओ, अब देखो। एक ये टैटू है और एक ये टैटू है। एक ये दिखाई हो, चलो आओ ये वाला लगाते हैं आपके हाथ पे। ये वाला। चलो आओ, ये वाला दिखाते हैं। खोल दो। ये लगेगा कैसे पर 1 मिनट हो गया। ये पहले इसमें ना एक बार पढ़ लेते हैं ये कैसे लगेगा टैटू, है ना? तुमको मैंने लाओ दिखाओ। ये पानी से हो गया। 1 मिनट रुको। चलो इसको पानी से करके देखते हैं। मैं पानी लेकर आती हूँ।
ये देखो इसके बटरफ्लाई वाले नेल्स और ये फ्लावर वाले। तनिष्का कैसा लगा आपको गिफ्ट? बहुत अच्छा। अभी सिखाती है पहले वाला। ये बात का तनिष्का ये वाले हम बाद में लगाएंगे, ओके? अब फ्रेंड्स को बाय बाय करो। हाँ भाई, चलो हम